हेलो गाइस। सो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं कंडेंसर माइक्रोफोन की। एंड वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। ये मैंने अमेजोन से मंगाया था जो मुझे 1400 अप्रोक्स पड़ा था। एंड ये इसका मैनुअल है। इसके बारे में इसके एक साथ एक फिल्टर है। ये रहा माइक। कंडीशन अच्छी है, मेटल है। और इसके साथ हमें एक केबल मिलती है XLR to 3mm। क्वालिटी अच्छी है, देख सकते हो गाइस। एंड इसी के साथ मैंने मंगाया था इसका एक पॉप फिल्टर के लिए पॉप फिल्टर, जो मुझे 300 रुपये का पड़ा था अमेजोन से। एंड एक आर्म स्टैंड। अगर आप यूज करते हैं माइक्रोफोन तो आर्म स्टैंड लेना जरूरी है। एंड बेसिकली ये उसके लिए ज़्यादा बेटर है। अगर आप लाइव स्ट्रीम कर रहे हो या कुछ भी कर रहे हो उस चीज़ के लिए सस्ते बजट के सस्ते के लिए सबसे बेस्ट है। बजट के लिए बजट में आ सकता है आपका। ये 1500 का ये पड़ा एंड 400 का ये एंड 300 का ये। मुझे अप्रोक्स 2500 के अप्रोक्स पड़ गया था। मैंने अलग अलग तरह से मंगाया था इसलिए मुझे पड़ा। एंड मैंने साउंड कार्ड भी मंगाया था टेम्परेरी। सब मैं इसको लगाने जा रहा हूँ, चेक करते हैं कैसा है कैसा नहीं है। सब इसकी वॉइस सुन के देखते हैं कैसा है। तो गाइस सबसे पहले आपको इसको लगाना होगा। इसमें दो पोर्ट होते हैं, एक ऑडियो के लिए और एक माइक के लिए। एक ऑडियो एक माइक के लिए, देख सकते हैं आप। तो मैंने इसको लगाया एंड ये वर्क कर रहा है, पूरा हो चुका है। अब हम इसकी वॉइस सुननी है। फोन से रिकॉर्ड हो रही है लेकिन अभी जो वॉइस रिकॉर्ड हो रही है मैं इसकी वॉइस सुना देता हूँ फोन के जरिए। जैसा आपको सही लगे आप खुद चेक कर लेना। हेलो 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 1 2 3 चेक हेलो हेलो। सो ये इसकी वॉइस है एंड आप चेक कर सकते हैं और देख सकते हैं खुद कि इसकी वॉइस है कैसी। अच्छी भी लगी है। लाइव के लिए सबसे बेस्ट माइक इन बजट। सो वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।